الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وحبه وذريته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الحبيب الأطوف الأمين الكريم بین الاقوامی شہرت یافتہ مقبول ترین شاعر اہل سنت حضرت اسد اقبال کلکتوی کو آپ نے پوری طبیعت کے ساتھ سماعت کیا. اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ روحی حضرت اسد کو نعت مصطفیٰ پڑھنے کی سعادت بخشتا رہے. عزیز الشورا و ماتحین حضرت عظمت نہایت برق رفتاری کے ساتھ مقبولیت کے آسمان مان سے استعمال کی زمین پر کامیابیوں کی نو اللہ اس جوان کو کامیابیوں کامرانی کا سہرا نصیب فرماتا رہے. نقیب شعر و ادب عزیز بھائی حضرت مولانا ضمیر الدین زمزم جن کی نقابت کے لہراتے ہوئے چشموں سے آپ کی سماعت کی گدلی زمین صاف ہو رہی ہے. اللہ کی نقابت کے روخ ادب کو چمکتا ہوا عزیز الخطبہ حضرت مولانا داؤد فیضی صاحب کو آپ نے مختصر وقت میں خوب اچھی طرح سن کر اپنی معلومات کے دفتر میں بہت کچھ اضافہ کیا ہے. اللہ آپ روحی جماعت اہل سنت کے علماء حق سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق دیتا رہے. پہلا خطاب خطیب ذی‌وقار حضرت مولانا افروز صاحب جو آپ کی آبادی کی مسجد کے خطیب و امام ہیں اور آپ کی بھیگے ہوئے پلکوں کے سائے میں ہمیشہ مسکراہٹوں کے موتی لٹاتے رہتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. جتنے ممبر نور پر بیٹھے ہوئے ہیں جو غیر عالم ہے اللہ انہیں علم دوست رکھے اور جو عالم ہے اللہ ان کا سایہ تدیر سلامت رکھے. تھوڑی دیر میں بھی آپ کی بارگاہ سماعت میں خدمت کا دسترخوان لے کر آیا ہوں. اللہ کرے میری گفتگو کی غذا آپ کی سماعت کے ساتھ ساتھ آپ کے دلوں کے وجود کو بھی طاقت کا سامان بخشے. اس وقت جہاں جہاں سنیت ہے اور کہاں کہاں سنیت نہیں ہے جہاں جہاں سنیت ہے وہاں کی زمین مولائی زمین ہے.
کربلائی زمین ہے، زہرائی زمین ہے، اور اس کربلائی زمین سے جو فصلیں اگ رہی ہیں ان فصلوں کی ہریالیوں میں آقا حسین آقا حسین کے خون کی رنگینیاں برقرار، آقا حسن کا صبر و استقلال بلند ہے، حضرت عابد کے صبر آزما مراحل، حضرت عباس کی وفاداری کا علم علم، حضرت سکینہ کے ہوتوں پر پیاس سے جمی ہوئی پپڑیوں میں اسلام کی زندگی کی تازگی، اسی مناسبت سے کوئی تکلیف نہیں، میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی دیر تک آپ سے گفتگو کروں، جی دیکھیے اس وقت اسٹیج ادب سے خالی ہوتا جا رہا ہے، ہم لوگ اب نوجوان نہیں جوان ہیں، بڑھاپے کی سرحد کو چھونے میں زیادہ وقت رہ نہیں گیا، اللہ کرے نئی نسلیں ادب کی کھیتیوں کی آبیاری کرنے کا ہنر سیکھے، ورنہ اس وقت ہمارے جلسوں میں تقریریں کم ہوتی ہیں، زعفران زار تہوں کی بدبودار ہوائیں جانا، میں چاہتا ہوں کہ آپ سے کچھ دیر ملاقات کروں، کربلا مدینے سے شروع ہوتا ہے اور پھر مدینے پر ختم ہو جاتا ہے، کربلا کی تاریخ کو دو حصوں میں بیان کیا جائے گا، بابو غور سے سننا، ہر سال یا حسن یا حسین کرتے ہو مگر کبھی قریب سے اپنے آقا حسین کو کچھ سمجھنے کی کوشش، کربلا کی کتاب صبر و شکر کے دو حصے، ایک حصہ مدینے سے شروع ہو کر کربلا پہ ختم ہوتا ہے اور دوسرا حصہ کربلا سے شروع ہو کر مدینے پر ختم ہوتا ہے، پہلے حصے کی رہنمائی کا سر آقا امام حسین کے سر بنتا ہے اور دوسرے حصے کی کامیابی کی اوڑھنی سیدہ زینب کے سر مبارک، بھیا ہو تو حسین جیسا، بہن ہو تو زینب جیسا، ذرا پورا مجمع بولے نا سبحان اللہ، پیچھے والی برادری ذرا ہاتھ اٹھا کر بولے یا حسین، اور بلند آواز سے یا حسین، اور طبیعت یہ کہیے یا حسین، بس انہیں ساری چیزوں کو پھر ایک راستہ دیتا ہوں، کیا ہے کربلا، کیا ہے کربلا، پوری تاریخ کربلا، مدینے کا سفر بھی نظر نظر، مدینے سے کربلا تک آقا حسین اور حسین کی پوری وفادار ٹیم کا سفر بھی ذہن میں رکھیے، میدان کربلا کی جنگ بھی نگاہوں کے سامنے رکھیے، کبھی اکبر کو ذہن میں لائیے،
कभी अली असगर की मजलूमियत में छुपी हुई मुस्कुराहट में कामयाबियों की चमक चमक, कभी अब्बास को साहिल फुरात हजारों के हुजूम में शहादत का दूल्हा बनाते हुए, कभी हुर की गुलामी का जानिसार आना तेवर, करबला क्या है अगर करबला को समेट कर बयान किया जाए तो बस इतना सा फसाना है। बाबू लोग चुप हो जाओ एकदम, बी साइलेंट मोड। सुनिए, बस पूरी तारीख करबला का खुलासा ये है कि यजीद था, यजीद सब बोलो यजीद था, हुसैन यजीद, सब बोलो ना, हाथ उठा रही हाथ उठावे जिस पर हजरत अब्बास के हाथों का हिस्सा है। जरा दाएं बाएं देख लो किन के पास हाथ नहीं है, और हाथ है फिर भी नहीं मिलते हैं तो फिर वो समझे और आका पास पास पूरा मजमा हाथ उठा करते हैं यजीद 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 हुसैन यजीद की फौज थी, यजीद की फौज थी, आका हुसैन की फौज, हाथ उठाकर यजीद की फौज थी, आका हुसैन की फौज है, यजीद की थोड़ी सी जमीन थी, हुसैन की पूरी जमीन, यही फर्क है। जब फर्क समझ लिया और इसी फर्क को कभी हम लोग अगर लफ्जों से खेलना चाहे तो काटते चले जाएं, मगर असद भाई मौजूद हैं, जब तरन्नुम का सुल्तान मौजूद हो तो शहजादों को जानशीनी का हक अदा करना मतला, थोड़ा सा एक लफ्ज का बदलाव है क्योंकि मतला मैंने अलग कहा, मुझे भी नहीं जम रहा है, मगर मतला आप तक पहुंचा रहा हूं, जो सुनना चाहते हैं वो मुस्कुराते मुलायजा की है। अजमत बाबू असद भाई और आपके बीच में मैं खड़ा हूँ, इसलिए कि मुझसे सीनियर है असद भाई, आपसे सीनियर हूँ मैं स्टेज की दुनिया में, ताकि अल्लाह आपको मुझसे खूब आगे ला जाए। आमीन आमीन। दाना दाना मेरे हुसैन का है कुल खजाना, मेरे हुसैन कुल खजाना, ये आप पढ़ना जवाब पढ़ना अच्छे अदा से पढ़ना, उतना फाड़ना नहीं है, बस उठाकर बैठे बैठे पढ़ना, क्या कहना है मेरे मेरे
ऐसा कोई नहीं ज़माने में जैसा नाना। आका हुसैन के नाम से अपनी जुबान को वजू देते रहो। जैसा नाना हुर जहां पर हुर जहां पर बनाए जाते हैं, हुर जहां पर बनाए जाते हैं कार से घर बहुत लतीफ है नाजुक से घर घर रहते हैं मेरे हुसैन मेरी चश्मे तर पे रहते हैं। से जोड़ लाए हैं पावे जन जन्नत से जोड़ लाए बागे जन्नत से जोड़ लाए गए
अच्छी कहानी, प्यारी कहानी, बच्चों आप चूंकि आप बच्चे हैं, आप सच्चे हो जाएंगे ताकि सच्चों की सोहबत मुलाजम फरमाइए। एक सच्ची कहानी, अच्छी कहानी, आका हुसैन सुभान अल्लाह। ए चवन भी अच्छा है सच्ची कहानी सुनाता हूं। मदीने की सरजमीन है, मुस्तफा जाने रहमत दीवानों के साथ मदीने की गलियों पे निकले। आका दीवानों के साथ चलते हैं, रास्ते में कुछ बच्चे आपस में खेल रहे होते हैं। उन खेलते हुए बच्चों में एक बच्चे से मुस्तफा ने प्यार किया बढ़कर। सब बोलो सुभान अल्लाह, हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। सारे बच्चों में एक बच्चे को बढ़कर मुस्तफा जाने रहमत ने चूम लिया। सहाबाए किराम आपस में आंखों ही आंखों में पूछते हैं, आका रहमतुल आलमीन सारे बच्चों से बराबर प्यार करने वाले, मगर इस वक्त सारे बच्चों में किसी बच्चे को क्यों चूमा? इस बच्चे में कोई खास बात तो होगी। इशारों ही इशारों, क्यों किसी इसी दिल जले आशिक, किसी दिल जले आशिक आशिक आकाश से पढ़कर पूछ लिया, इस बच्चे को क्यों चूमा? सरकार बताइए ताकि मैं सबको बताऊं बस इशारा करो और सुबह सुबह बोलते रहिए। क्यों चूमा सरकार का ताकि मैं सबको बताऊं कि आका ने इस बच्चे को इसलिए चूमा। एक बात तो क्लियर हो गई, जब बच्चों को चूमना गलत नहीं है तो नामे मुस्तफा को चूमना गलत है। ये बात क्लियर हो गई, चूम लिया। क्यों चूमा सरकार का? अब जवाब आप हुसैन, सीने में अगर हुसैन की कलेजा है पूरी जिंदगी के साथ इस वाक्य के आखिरी हिस्से के क्लाइमैक्स से खुला काला काला से बोलो या हुसैन, हाथ उठाकर बोलो या हुसैन, पूरी जिंदगी से बोलो या हुसैन। आपने सब बचपन में इसी बच्चे को क्यों चूमा? सरकार फरमाते हैं मेरे दीवानों, सुनाता हूं मैं तुम्हें एक गुजरी हुई कहानी। मैं था मेरा बच्चा हुसैन था, मेरी उम्र मेरा हुसैन सविता था। अचानक
उंगली छोड़कर मेरा हुसैन बड़ी तेजी से नंदे नंदे पांव से उबकता और दौड़ता हुआ दूर निकल गया। मेरी नजर हुसैन का पीछा कर रही थी। अचानक देखा मैंने के उसी बीच उधर हुसैन इधर मैं और बीच की गली अभी अभी जाइए वरना आपकी नकाबत के वजू को तयमुम अभी हम जाने बेगम का खून किसी वक्त भी आ सकता है। मुझे नहीं मालूम जिनका खून है मगर ये हादसा मेरे साथ क्यों होता है। बच्चा रो रहा है 3 बजे सुबह में अगर बच्चा रोने लगा तो अम्मी की परेशानी अब झुल्ला कर सो बाबू बच्चा नहीं सोता है किसी आकर दो हाथ मार बच्चे का पाँव। इतनी रात गए जब आता है सत्यम भाई तो मैं समझता हूँ कि मेरी बहू का बस तवज्जो के साथ थोड़ी देर आप उससे मुलाकात में रहिए। आका कहते हैं कि मेरा हुसैन मेरी उंगली छोड़ छोड़ा के तशक्कुर में अगर जवाब तलाश करो तो मुस्तफा कहेंगे हाँ हुसैन उंगली छोड़कर चलना सीखो ताकि करबला में जंग करना आ जाए ताकि जंग करबला करना आ जाए। आका हुसैन चले चले आका इधर इधर हुसैन उधर उधर बीच की गली से बच्चा निकला और मोहब्बत से पर मुस्कुराहट लाकर दोनों से उड़ा वो बच्चा निकला नजर मेरी तरफ नहीं गई निकल कर उधर गया जिधर हुसैन जा रहे थे जिधर मेरा बच्चा जा रहा था। मैंने देखा कि मेरा बच्चा जहां जहां कदम रख कर उठाता था वहां वहां की बिट्टी को ये बच्चा उठाता और उठाकर कभी अपनी आंखों पे रखता था कभी अपनी पेशानी पे मलता था कभी अपने लबों से चूमता था। मैंने इसलिए इस बच्चे को चूमा है कि जो मेरे बच्चे से स्पेशल प्यार करता है मैं भी उस बच्चे से स्पेशल प्यार ये है हुसैन इजाजत हो तो 3 दिन के हुसैन की कहानी सुनाता हूँ। इजाजत है 3 दिन का हुसैन रब ने फरमाया जिब्राइल सिदरा छोड़ो चले जाओ मेरे महबूब के घर घर और मेरे मुस्तफा को खबरी और मुबारकबाद कि मेरे मुस्तफा के घर नवासा हुसैन पैदा हुआ है। 3 दिन के हैं हुसैन उठाकर बताइए कितने दिन के 3 दिन के हैं आपका हुसैन। जब 55 का हुसैन ऐसा है तो करबला में 56 का हुसैन कैसा होगा। 3 दिन का मेरा हुसैन रब फरमाता है इब्राहिम सिदरा छोड़ो चले जाओ मदीना मेरे महबूब को मुबारकबादी दे दो नवासा हुसैन पैदा हुआ है चले इब्राहिम मलक की बड़े परवाज जब मदीना का कसम से सफर लेता है तो आज और भी हद चोखा हो जाता है। जैसे ही इब्राहिम चले रास्ते में रोने की आवाज आई जिसमें तड़प तड़प थी कसक थी बेचैनी थी हिजर का एहसास था कुछ चीज जाने का गम था। जिब्राइल रुक गए मलकुती निगाह से मुड़ कर देखा क्यों रो रहे हो रोने की वजह क्या है कौन हो
रोने वाले ने रोते हुए कहा, जिब्राइल आप भी मुझको नहीं पहचान सके, आप भी मुझको नहीं पहचान सके, मैं आप ही की जमात का, मैं भी दुनियाए मलकूत की एक छोटी सी फौज का सरदार रहा, मेरा नाम से 70,000 फरिश्तों की सरदारी मुझे दी गई, फिर तेरी ऐसी हालत क्यों हो गई? वो कहते हैं रब ने कोई हुक्म दिया, उस हुक्म पर अमल करने में लिटिल कदरे बिल्कुल मुख्तसर सी ताखीर हो गई, कुछ लेट हो गया, अल्लाह की कुदरत को चला जा गया, छीन गई मेरी सरदारी, उतार दिया मेरे सर से 70,000 फरिश्तों की सरदारी का दान, तब से मैं रो रहा हूं, कहां जा रहे हो जिब्राइल? जब तक पूरा मन में नहीं खोलेगा मेरी उंगली इसी तरह करेगी। जिब्राइल कहते हैं मैं मदीने जा रहा हूँ, आका अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी को मुबारकबादी दे दी, जैसे ही सुना मोहम्मद अरबी का नाम वो कहते हैं जिब्राइल मुझे भी साथ ले लो, मुझे भी साथ ले लो, ऐसा लगता है जमीर भाई के उस वक्त फरिश्ते की मलकूती सोच में ये बात आई होगी कि मदीने में वही तो रहते हैं जिनके नामे नामी के वसीले से हजरत आदम की तौबा होबा हो, वही तो रहते हैं, मुझे भी ले लो। चले जिब्राइल लेकर मदीने पहुंचे, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, وعليكم السلام جبريل ما الذي لفعك إليا آلہ کیسے ہوا جبريل کہتے ہیں آقا مبارک ہو حسین پیدا ہوئے مبارک دنیائے ملکوتیت کا سردار کائنات عالم کے سردار کو مبارکبادی دے رہا ہے، مبارک ہو مبارک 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 ہو، سرکار نے بھی مسکرا کر کہا جبرائیل تمہیں بھی مبارک ہو، سرکار کی نظر اچانک پڑ گئی حضرت جبرائیل کے ساتھ آنے والے حضرت فتح 70,000 فرشتوں کے سردار تھا، آقا کہتے ہیں جبرائیل آپ مسکرا رہے ہو یہ اداس کیوں ہے؟ جب تک سب نہیں بولو گے ہم آگے نہیں بڑھیں گے، پیچھے والی برادری اگر روحانیہ سے نہیں آئی ہے اور ان آرسی کا کوئی خوف نہیں ہے، خواجہ کے ہندوستان میں ہے تو آپ بھی بولو یا حسین صاحب، پورا بندہ ہاتھ اٹھا کر بولے یا حسین صاحب، تمہیں کربلا میں آقا کا واسطہ ہے، کسی کی زبان خاموش نہ رہے، تمہیں علی اصغر جی کا ظلم یہ کا واسطہ ہے، تمہیں عباس کا حوصلہ کا واسطہ ہے، سیدہ زینب کی چادر تطہیر کا واسطہ ہے، کربلا کی لوٹی پوٹی کربلا کی ان سیدانیوں کا واسطہ ہے جنہوں نے سفر کر مصلی پر شکر کا روزہ رکھا ہے، پورا بندہ ہاتھ اٹھا کر بولے یا حسین، سر پر ملکوتیت کا تاج پھر سے سجا دیا جائے،
सरदारी मिल जाएगी। ताजे मलक मिल जाएगा। तो फिर क्या करूं या रसूल अल्लाह, चले जाओ इसे लेकर, चले जाओ जाओ इसे लेकर मेरी बेटी बेटा प्योर हुसैनी होगा अगर तू शादी में जहेज मांगना बंद कर दे। अपने बेटों को बेटा बनाकर रखो, खुली सड़कों का बैल बनाकर रखो। लड़के का बाप इतने फॉर्म में होता है क्या ब्रेन लाया कभी फोन गया। बगैर मुश्क के शील लगा कर कहता है तेवर से समझ में आ जाता है ये लड़की वाला नहीं ये लड़के वाला है। बेचारा लड़की का बाप, देखिए मेरी बेटी आपके घर जाएगी, जो कहना है अभी कहिए ताकि कल मेरी बेटी को ताना सुनना नहीं पड़े। ऐ बेटी के पाप को इतना गिर कर सोचा मत करो। जिस दिन तुमने अपनी बेटी की अहमियत को जान लिया ना, उसी दिन दुनिया का हर बेटे का बाप तेरे दरवाजे पर भिखारी बनकर आएगा कि मेरा बेटा आवारा ना हो जाए, इसलिए अपनी बेटी से शादी कर दो। बेटी के बाप हो आप, मुकद्दर पर नाश करो कि इस रिश्ते की बुनियाद पर तुम अपने मुस्तफा से बहुत करीब हो गए। इंटरनेशनल भिखारी अगर कोई होता उस वक्त तो लड़के का बाप। इतनी ट्रिक से मांगता है कि इतनी ट्रिक से हिंदुस्तान का वजीर आजम नहीं बोल रहा। भैया कुछ चाहिए तो बोल दीजिए, मेरी लड़की को बाद में ताना सुनना न पड़े। तो कितने सलीके से लड़के का बाप मांगता है, कहता है हम तो बूढ़े हो गए, अपना अपनी शौक के भाई, हम लोग तो अब अपनी जिंदगी जी के, अब जिए कि आपकी बच्ची जिएगा, आपका बेटा आपको आप ही का बेटा हो गया, कुछ देने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा कभी कभी दिल्ली और कलकत्ते में न्यू मार्केट में जाकर मार्केटिंग करनी होती है, एक अच्छे क्लास का पल्सर दिया। क्या कमाल है, क्या घुमा कर मारने का तरीका। मोदी तो क्लियर बोलता है 15 लाख देंगे, दे चाहे ना। आप जितना घुमा के मांगते हैं मोदी भी सोचता होगा यार मांगने का और बहलाने का सलीका तो इनसे सीख। अगर चाहते हो कि बेटा और बेटी, बेटा हुसैनी किरदार का हो और बेटी जैनब का किरदार रखती हो, तो जरा देख लो अली की शादी फातिमा से हुई तो क्या लिया। इजाजत है, जो लोग मुस्कुरात इजाजत देते हैं उसी की इजाजत पर कबूल कर ये ना, किसने रोका है, मुझे मालूम है कि खतरे के निशान के ऊपर जा रहा है। इजाजत है, बोले भाई आगे वाली बिरादरी तो बड़ी मजबूत है, पीछे वाली काफी कमजोर दिख रही, बोले है तो बोलो ना सुभान अल्लाह। शादी हुई जी अली की फातिमा से,
अली शादी के बाद फरा निकले बाजार की तरफ। बाबू उड़ा गया चले। अचानक एक यहूदी की नजर पड़ गई मौला अली पर। कुछ लोग आजकल हदीस का गलत मतलब बयान करके सुलहियत को आगे बढ़ा रहे। असद भाई आका फरमाते हैं अली के चेहरे को देखना इबादत है, जो मोमिन मोहब्बत से देखेगा उसी का देखना। कुछ बातें बोली नहीं जाती है मगर समझी जाती है। अब यहूदी ने अगर देख लिया तो वो देखना इबादत है। अब अगर कोई मौलवी अलाहाबाद के आस पास का निकल कर बोले कि इतनी साफ हदीस तो है अली के चेहरे को देखना इबादत, तो जो देखेगा उसी की इबादत, ईसाई देखे तो उसकी इबादत, यहूदी देखे तो उसकी इबादत, है मुस्लिम देखे तो उसकी इबादत। असद इकबाल जैसा अगर शायर मिल गया तो कान के जड़ में तू हाथ देकर फेंका। यहूदियों की कोई इबादत इबादत नहीं होती है। इबादत के लिए पहली शर्त है मोहब्बत रसूल। अब तो जो छोड़ो अली को देख लिया एक यहूदी ने और देख कर कहता है अली आज कुछ कुछ अलग खुश लगते हो, कुछ ज्यादा खुश दिखते हो। अली खैरियत तो है। अली मुस्कुरा कर कहते हैं बिल्कुल पूरी खैरियत है। बोलने का रंग भी जरा बदला हुआ का बदला नहीं रहेगा, मैं बदल गया। कहा मतलब का पहले मैं कुमारा था अब शादी हो गई मगर शादी की बुनियाद पर नहीं बदला हूँ, बदला इसलिए हूँ कि फातिमा से शादी हो गई। फातिमा से शादी हो गई है। अच्छा कौन फातिमा, कौन फातिमा? अरे भाई मेरे आका मुस्तफा की जो बेटी है। यहूदी के चेहरे पर उदासी छा गई। अली कहते हैं तुझे क्या प्रॉब्लम हुआ, शादी मेरी हुई उदास हो रहा है? शादी मेरी हुई और उदास हो रहा है, हुआ क्या? क्या सोच रहा हूँ अली कि तुझे क्या मिला होगा, मेरी बेटी से अगर तुम शादी करते तो मैं अपनी बेटी की शादी में जहेज जो देता अपने घर से तुम्हारे घर तक ऊंटों की लाइन लगा देता और ऊंटों की पीठों पर बोरिया होती और बोरिए में सोना चांदी लूलू मरजान ये वो दिस टैट इफ बट ये भी देता मैं, वो भी देता, ये भी देता, वो भी देता, ये भी देता, ये भी देता, वो भी देता, वो भी देता, ये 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 भी देता। अली सुनते रहे, सुनते रहे। जब वो चुप हो गया अली कहते हैं कुछ बचा है तो वो भी बोल। इसलिए कि जब मैं बोलूंगा तो तेरी बोलती बंद हो जाएगी। नहीं अब कुछ नहीं बोलना। अली ने कहा सुन, तू सोना देता हाँ, चांदी देता हाँ, ऊंटों की लाइन लगा देता हाँ, ऊंटों के पीठ पर सोने चांदी की बोरिया ला देता हाँ, ये देता हाँ, वो देता हाँ, अरे बेवकूफ तू सब देता मगर क्या फातिमा दे पाता? अरे बोलो ना, हाथ उठाकर बोलो ना, तू सब देता मगर क्या तू फातिमा दे पा दे पा दे पा। वो तो चुप हो गया। अली बोलकर मुस्कुरा रहा है। अली मुस्कुरा रहा है। कर दिया ना ला जवाब, है कोई जवाब? तो सब देता इस्लाम के बेटो यहीं से मिजाज मिला कि जब बेटी अपने बेटे के लिए बहू ढूंढो दौलत बाप में तलाश करना, पहले देखना कि बेटी ज़ैनब के किरदार धार ओढ़नी से ढलक ढलक रही जैसे ही अली ने कहा कि फातिमा ने पर
نظر اللہ نظر اٹھا کر دے دے. اب جب علی نے نظر اٹھائی جدھر جدھر جہاں جہاں علی کی نظر گئی اونٹوں کی قطار, اونٹوں کی قطار, اونٹوں کی بھیڑ دیکھتے رہے علی. علی کی نظر تھی, علی کی نظر وہ علی جو فرماتے ہیں مکمل قرآن کا علم سورہ فاتحہ, وہ علی جو فرماتے ہیں مکمل سورہ فاتحہ کا علم بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پورا علم پا میں ہے, پا کا پورا علم اس نقطے میں ہے جو پا کے نیچے ہے. علی فرماتے ہیں لوگ حیرت میں, یار علی نے کہہ دیا تم مان کیسے جائے, ایک نقطے سے پورا قرآن کیسے سمجھ میں آئے گا, ایک نقطے سے پورا قرآن کیسے سمجھ میں آئے گا, علی نے کیسے کہہ دیا, علی نے نہیں کہا ہوگا, یہ بات کیا غلط ہے, یہ روایت جھوٹی ہے, یہ ہے وہ ہے, یہ ہے وہ ہے, یہ ہے کہاں جا رہا ہے بابو, کہاں جا رہے ہو, مجھے دکھاؤ کہاں جا رہے ہو, ارے کھانا کھا کے مجھے دکھائی تھی نا, بولے اللہ سلامت رکھے واپس سے کہیں سبحان اللہ. دو سے چار منٹ کا سمجھا دوں, جو بچے پڑھنے والے ہیں انہوں نے جغرافی تو ضرور پڑھی ہوگی, میں نے کہا بھیا آپ جغرافی سے پروفیسر ہو, ہاں مولانا, میں نے کہا انڈین میپ ہے, ہاں مولانا, میں نے کہا دکھائیے, ہاں مولانا, میں نے کہا بمبئی کہاں ہے دکھائیے, ہاں مولانا, کہا ہے کہ یہ بتائیے, کہ دس بلائنڈ اسپاٹ اور بمبئی, یہ جو کالا لوگ ہے نا کالا تھپا, یہی تو ممبئی ہے, تو کمال کی بات پروفیسر صاحب, ایک نقطہ سمندر ایسی ایسی, بمبئی کی ساری بسیں بسے ساری ٹیکسی اسی میں, ساری ٹرین اسی میں, اسی جوہی اسی میں, چوپاٹی سب اسی میں. میں نے کہا کمال کیا ہو یار, ایک نقطے میں پورے بمبئی کو گھسڑ دیا. کہنے لگے مولانا مان جاؤ ورنہ رانچی بھیجوں گا. سبحان اللہ, میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نقطے میں سب ہے, اسی نقطے کو پھیلاتے چلے جائیے. ابھی آج تو اور آسان ہے, پھر پوچھیے حضرت اسد اقبال صاحب سے, ان کو جانا ہے مظفر پور پروگرام میں, اپنی گاڑی پٹنہ سے لیتے ہیں, اب کس گلی میں گھومنا ہے, کس گاؤں میں جانا ہے, اپنا نکالا میں کو یوں لگایا, جیسے جیسے پھیلاتے گئے پہلے نقطہ دکھتا ہے, نقطے کو یوں دبایا, ارے ارے ادھر موتیہاری ہے, ادھر ادھر سیتامڑھی ہے, ادھر ادھر ایک نقطے کو یہی تو سمجھنا ہے نقطہ, پھیلاؤ تو سب سے جائے, سمیت تو نقطہ ہو جائے, تو اس نقطے میں ساتھ ساتھ اب اگر مولا علی کہیں دے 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 کہ وہ نقطہ جو پا کے نیچے ہے میں اسے جان جاؤں, تو خدا کی قسم علی کی نظر وہ نظر ہے, نقطے کو ذرا سا کھولیں گے تو سورہ فاتحہ کی تلاوت ہو جائے گی, سامنے آ جائے گا, اور ذرا کھولیں گے
से आवाज आई, अली देखते ही रहोगे, जो देख रहे हो वो भी फातिमा कह रहे, जो नहीं देख रहे वो भी फातिमा, वो भी फातिमा कह रहे थे। नजर जैसी अली ने उठाई, ऊँटी ऊँट ऊँटी के पीठ पर बोरिया, बोरिये में सोना होगा, चांदी होगी, समुद्र याकूत मिर्रीख नारूत, क्या क्या रब के करम ने दिया होगा। अली देखते रहे, आवाज आई, अली तेरा यहूदी को दिया गया जवाब रब को इतना पसंद आया कि देख दुनिया की सारी बेटियों का चेहरा कैसी है फातिमा, कैसी है फातिमा, कैसी है फातिमा। एक दिन का वाकया है, अली कुछ लेट नाइट आए, कुछ ताखीर से आए। सैयदा कहती है, सरताज इतनी ताखीर आज क्यों किया? अली कहते हैं, क्या बताऊं फातिमा, आज सरकार ने रोक कर ऐसी बात ही बताई कि हम सुनते ही रह गए। फातिमा कहती है, ऐसी बात बताई तो सिर्फ आप ही सुनिएगा कि हमको भी सुनाइए, हमको भी सुनाइएगा। जब जिद करती है फातिमा, कहते हैं सुनो, आज मुस्तफा ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी छोटी बेटी की जो शादी की थी उस शादी की कहानी सुनाई। जानते हो, वही हजरत सुलेमान ने जब अपनी बेटी की शादी किया तो शादी में ये इतना दिया, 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 ये इतना दिया। बोलते रहे सरकार, हम तो सुनते रहे, गजब दिया, गजब दिया। सैयदा फातिमा सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही। अचानक दिल में ख्याल आया कि कहीं मेरे अब्बा ने मेरी शादी में मुझको जहेज इतना नहीं दिया, इसीलिए तो इतना लंबा नहीं कर रहे हैं, इसीलिए तो इतना लंबा नहीं कर रहे। बस हल्का सा एहसास था, हालांकि अली का मकसद वो नहीं था, मगर सैयदा के दिल में ये बात थोड़ी सी लग गई। रात रात थी ही, कुछ देर के बाद हजरत अली भी सो गए, सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा भी सो गए, दोनों सो गए। जैसे ही सोए तो अली ख्वाब देखते, ख्वाब में एक तख्त देखते। अली ख्वाब ही में फरमाते हैं, अजीब तख्त है, ऐसा तो कभी देखा ही नहीं। उस तख्त के ऊपर एक कुर्सी। अली फरमाते हैं, ऐसी कुर्सी तो कभी देखी ही नहीं। बातें मैंने पहले ही कह दिया, अली की नजर, अली देखा ही नहीं। अब उस कुर्सी पर सैयदा फातिमा बैठी। बोलो सुभान, बोलो सुभान, बोलो सुभान। असद भाई, मैं चाहूंगा चार पांच शेर पढ़ने सुना। अचानक वो बात याद आ गई, चूंकि पाकिस्तान से यूट्यूब वगैरह पे एक कलाम चला, मैं वो कलाम सुना तो रदीफ तो ठीक है, मगर काफी का पता ही नहीं, तो मैंने उत्तर कुछ शेर कहा है, मजमे की समाप्त हाल हो जाएगी इंशाल्लाह, और मैं वो सुनाऊंगा आपको। पहले सवाल के को आप समाप्त फरमा दें। सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की क्या पाकीज़ा ज़िंदगी थी, समाअत फरमाएं। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आला आलिहि व सहबिहि करम मन बाइन व हिक व हिक मन मुसल्ली सलातो व सलातो अलैहि व आलिहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व सल्लम। अल्लाह करे मिले। मैं क्या बयान कर रहा था कि उस कुर्सी पर सैयदा फातिमा, हे बाप मेरे तरफ देखो, नजर से नजर पे मुलाकात कर ली, नजर से नजर पे मुलाकात कर ली,
रहे दोनों खामोश और बात करे मेरी तरफ ध्यान रहे। सैयदा फातिमा ज़हरा तशरीफ फरमा है और सैयदा की कुर्सी के सिरहाने एक निहायत हसीनो जमील महवश परी पैकर हूर शमाए माए दोशीदा जवान लड़की खड़ी हजरते फातिमा ज़हरा को पंखे चल गए। जैसे ही अली ने देखा कहते हैं फातिमा ना इसा तख्त देखा ना इसी कुर्सी देखी और ना इसी हवा देने वाली खूबसूरत महबस परी पैदा दोशीदा देखी। कौन है ये लड़की हर जगह फातिमा मुस्कुरा कर कहती है अली जब आप सुना रहे थे मेरे पापा से सुनी हुई कहानी कि हजरत सुलेमान ने अपनी बेटी की शादी के जहेज में ये सोना दिया ये चांदी दिया ये कालीन दिया ये बिरिंग दिया ये ताबूत दिया ये कालीन दिया ये दिया वो दिया तो फातिमा के दिल में हल्की सी एहसास की चोट लगी ये मेरे पापा ने नहीं दिया कहीं इसीलिए अली सुना तो नहीं रहे हैं शेर हुआ है।